आज की इस वीडियो में आप और मैं हम दोनों मिलकर जानने वाले हैं कि खांसी जुकाम को इंग्लिश में क्या कहते हैं। नाउ लेट्स स्टार्ट। खांसी जुकाम को इंग्लिश में काफ कोल्ड कहते हैं। काफ कोल्ड, काफ मतलब खांसी, कोल्ड मतलब जुकाम। काफ कोल्ड, काफ कोल्ड। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट ज़रूर दिखाइएगा। शेयर करें अपने उन दोस्तों को जिन्हें मीनिंग नहीं पता है। और यदि आप रोजाना ऐसी इंटरेस्टिंग और नॉलेज वाली मीनिंग जानना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लीजिएगा, ताकि आप ऐसी रोजाना नॉलेज वाली मीनिंग मिस ना कर दो। तो जब तक के लिए थैंक यू एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।